तो गाइस यहाँ पर देखिए जो हमारी ये क्रैंक है इसको हमने रिपेयर करना है। और ये जो क्रैंक है ना, अभी मैंने इसको ओपन किया है एक इंजन को, यहाँ पर इसकी वॉशिंग वगैरह कर ली है। और यहाँ पर मैंने इसमें 1 नंबर जो है ये देख सकते हैं अरोमा की ये असेंबली किट डालनी है। मैं आपको दिखा दूं यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पर ये CD 100 स्प्लेंडर प्लस प्रो वगैरह हीरो की कोई भी 100cc वाली बाइक होती है सभी में हम यही किट यूज करते हैं 1 नंबर। तो यहाँ पर ये पहले रिपेयर हुई है। अब सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूं, चलो मैं इसको ये दिखा दूं, यहाँ पर ये पंच हो रही है, देखिए यहाँ पे ये पंच हुई है, आप देख सकते हैं इस पे मार्का है भी, इसको पहले खराद वाले ने रिपेयर किया है। तो अब यहाँ पर देखिए इसके अंदर कितना ज्यादा लंगर है, देखिए यहाँ पर कितनी इसकी ये लाइन आउट हो रही है, देखिए देखिए कितनी ज्यादा। और यहाँ पर इस साइड से तो है ही, और दूसरा अब यहाँ पर आपको ना ये टेढ़ी मेढ़ी हिलती हुई दिखाई देगी, देखिए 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 कितना, देखिए यहाँ पर ये अनबैलेंस हो रही है, देखिए ये फर्क है। जो क्रैंक की यहाँ पर ये लाइन अगर सीधी नहीं होगी ना, तो ऐसे में आपकी बाइक के इंजन के अंदर बहुत ज्यादा वाइब्रेशन यानी कि धड़कन होगी, ये इसका नुकसान होता है। अब यहाँ पर देखिए, पकड़ो भाई इसको पकड़ो, तो जो हमारी ये क्रैंक है ना, यहाँ देखिए इसको यहाँ पर मार्क किया हुआ है, खराद वाले अपना यहाँ पर ये निशान लगाते हैं जो भी है, और ये अपनी एक उन्होंने एक पंच किया है जो भी है यहाँ पर, ठीक है। ये उनको पता होता है कि कौन से साल में हमने इसको रिपेयर किया है, कौन से महीने में। अब यहाँ पर देखो इसके अंदर कितनी आवाज है, देखो मैं यहाँ पे दिखा दूं, माइक यहाँ पे है, इसे दिखाओ, तो यहाँ से आपको इसकी काफी आवाज आ रही होगी। अब यहाँ पर दिखाओ, देखो अब जब कोई क्रैंक जो है काफी मतलब कि डेड हो जाती है, खत्म हो जाती है, तो उसकी अंदर साइड प्ले बहुत ज्यादा हो जाती है, देखिए ये कितनी ज्यादा है। और जिस बाइक में ये माइनर होती है ना, तो साइड प्ले यहाँ पर कोई मायने नहीं रखती, तो लेकिन इसकी ज्यादा तो बहुत है, देखिए इसके अंदर कितनी ज्यादा है। और यहाँ पर इसके अंदर जो है ये अप डाउन की प्ले हो चुकी है, ये देखिए। और इसमें जो है बैरिंग, ये तो बैरिंग तो अभी यहाँ पर पता नहीं लग रहा कौन से वाले हैं, क्योंकि हम क्या करते हैं जब बैरिंग डालते हैं ना फैक कंपनी के, तो उनका नंबर ऊपर कर देते हैं। तो चलो अब मैं आपको ये दिखाता हूँ क्रैंक को हमने किस तरीके से रिपेयर करना है। तो गाइस अब यहाँ पर देखिए मैंने इसके इंजन की इतनी फिटिंग कर ली है, और अभी मैंने क्लच वगैरह की यहाँ पर फिटिंग नहीं की, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए तो उज्जैन घुमाओ इसको, देखो तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये आपको बिल्कुल सीधा घूमता हुआ दिखाई दे रहा होगा जो इसका बैलेंसर होता है। देखिए मैं आपको थोड़ा और नजदीक से दिखाता हूँ, देखिए अब कैसे इसको रिपेयर करना है ये आज आपको मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा, किस तरीके से हम क्रैंक को अपने आप रिपेयर कर सकते हैं, बिल्कुल एक्यूरेट आपको उसकी लाइन करके दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, और हम आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे कैसे मैंने एक क्रैंक को रिपेयर करना होता है। ये है हमारी स्प्लेंडर बाइक की मैंने ये क्रैंक रिपेयर करनी है, ठीक है। मैंने इसका इंजन करना है और फुली इंजन करना है, किस तरीके से करना है ये मैं आपको दिखाऊंगा फिलहाल क्रैंक, और इसकी फिटिंग भी करके दिखाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले मैंने क्या क्या करना है, क्या क्या इसमें औजार चाहिए, तो ये सब आपको मैं इसमें दिखाता हूं। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कैसे हमने इसको रिपेयर करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने क्या करना है, ये हमारे पास 2 टूल है जिनकी सहायता से हमने इसके दोनों बैरिंग निकालने हैं। तो यहाँ पर इसको रखेंगे, थोड़ा यहाँ पर ग्रीस लगा लें या फिर थोड़ा ऑयल इस पर लगाया हुआ है थोड़ा मैंने, और यहाँ पर बड़े हैमर से इस पर हीट करें, बस ये ऐसे हीट हो गया। थोड़ा इसको लूज करेंगे और दूसरे वाले पर भी ऐसे ही हमने रख के ऐसे इसको हीट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये भी लूज हो गया। अब यहाँ पर ये दूसरे वाला, इससे क्या करते हैं हम, जब क्रैंक के बैरिंग निकालने हो तो इनका यूज करते हैं, ठीक है। ये हो गया, और दूसरे वाला ये। बहुत सारे खराद वालों के पास एक जैक होता है जिसकी मदद से ये बाहर निकाले जाते हैं। तो ये हमारी टाइमिंग गरारी है जो ओके है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद ये आपके पास एक लाइन होनी चाहिए, और इसको हम ऐसे रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप जो है ऐसे रख के हीट करेंगे, क्योंकि हमने इसको निकालना है यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए पहले हम क्या करेंगे, कैसे निकालेंगे, आप इधर से भी निकाल सकते हैं, इधर से भी निकाल सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। लेकिन जब इसको ठोकना होगा ना पिन को, तो उसका कुछ
अलग पॉइंट है, वो मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले यहां पर रखेंगे और हीट करेंगे, ठीक है। ये जितना हैवी हथौड़ा होगा ये उतनी जल्दी आसानी से निकल जाएगी। अब यहां पर देखिए, जो ये हमारी इसकी राड है, ये बिल्कुल यहां से दाग हो चुकी है। यहां पे दिखाओ भाई, देखो यहाँ पे बिल्कुल दाग हो चुकी है ना, ठीक है। और ये जो है पिन भी यहाँ पर दाग पड़ चुका है, क्योंकि यहाँ पर इसके अंदर काफी प्ले हो चुकी थी और ये बहुत ज्यादा गड़गड़ाहट की आवाज कर रही थी। तो इसको भी मैं ऐसे ही निकालता हूं। तो यहाँ पर आपके पास वर्नियर क्लिपर होना चाहिए इसको मापने के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूं एक बार। तो आपने क्या करना है, इससे पहले इनके पार्ट को अच्छे से क्लीन कर लेना है, और जो होल है ना ये, इसको भी अच्छे से क्लीन करना है, ताकि इसके अंदर जैसे कि ये थोड़ी गंदगी होती है, ग्रीस जम जाता है, या इसके अंदर जैसे कि ये आयरन के कण जम जाते हैं, तो उनको हमने साफ कर लेना है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा इसको साफ कर लेता हूँ। तो गाइस अब यहाँ पर देखिए, जैसे कि ये हमारी स्टैंडर्ड नंबर पिन है और इस पर कोई नाम वगैरह भी नहीं है, ठीक है। अब कौन सी कंपनी की है ये हम नहीं कह सकते। तो अब यहाँ पर इससे हमें पता लग जाता है, जो हमारे पास ये वर्नियर क्लिपर होता है, या फिर आपके पास ये जो है माइक्रोमीटर भी होना चाहिए। आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसका भी, ठीक है। तो चलो मैं इसका इस्तेमाल करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, जैसे कि ये नंबर होता है, इससे हमें पता लग जाता है कि जो पिन होती है उसका कितना साइज है, ठीक है, ऐसे। तो अब देखिए यहाँ पर ये स्टैंडर्ड नंबर है। अब ये इतनी यहाँ पर इसने जगह बना ली, और जब मैं इसको लगाता हूँ ना, तो यहाँ पर ये वर्नियर क्लिपर थोड़ा अपने पीछे हट जाएगा। देखिए अब ये इसमें टाइट आ गया, तो इसका मतलब ये जो है ये पिन से और है। तो अब यहाँ पर जो साथ की पिन है वो स्टैंडर्ड आती है। तो अब यहाँ पर ये क्रैंक पहले रिपेयर हो चुकी है, तो इसके अंदर जो है ये स्टैंडर्ड नंबर ही पिन डली हुई है। अब यहाँ पर ये 2 बार डल गई, ठीक है। तो जो बजाज की बाइक होती है, हैवी बाइक, उनके अंदर हम 3 बार स्टैंडर्ड नंबर का यूज कर सकते हैं, लेकिन हीरो की जो बाइक्स होती हैं इनके अंदर हम ये जो है 2 बार उसका इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि 1 नंबर हमने डाल दी, तो दोबारा उसमें 1 नंबर वो डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसके पीछे लिखा हुआ है अरोमा 11/2023, और यहाँ पर ये 1 नंबर, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर मैंने इसको थोड़ा थोड़ा यहाँ से पहले ही घिसा लिया था, देखिए ये ऐसे, ताकि यहाँ पर एक कीर की टाइप इसकी धार बन जाए। तो हमने क्या करना है, जैसे कि ये हमारा ग्राइंडर है ना, ठीक है, तो इसको ऐसे घिसाना है, देखिए तो ये ऐसे हमने इसको यहाँ पर घिसाना है। अब क्यों घिसाना है ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए, तो अब यहाँ पर देखिए, जो हमारा ये पार्ट है जिसके अंदर ये होल होता है, ठीक है, क्लच बेस वाला, तो हमने क्या करना है, यहाँ पर होल है इसमें, ठीक है, ये आप होल देख सकते हैं, और इसके अंदर भी आपको पिन में होल मिलेगा, एक बड़ा होल यहाँ पे और 2 होल इस साइड में। यहाँ पर जब इसे ऑयल जाएगा ना, तो यहाँ से निकलेगा और यहाँ पर ये अंदर जाके ये इसमें जाएगा। तो जो बैरिंग होता है ना, ये लुब्रिकेट होता रहता है, ठीक है, और ये पिन भी और ये रोड भी, ठीक है। तो जिससे यहाँ पर जो है ये इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती। अब इसको ठोकना कैसे है, देखिए जैसे मैंने आपको बता दिया, इसकी हमने धार बना ली है। तो अगर मैं इसकी धार नहीं बनाऊंगा ना, तो यहाँ पर क्या होगा, ये इसको बहुत ज्यादा छीलती हुई चली जाएगी, तो ये इसको खराब कर देगी। अब जहाँ पर हमें 1 नंबर पिन डालनी है या स्टैंडर्ड डालनी है ना, तो ये अगली बार उसमें वही पिन नहीं डलेगी, तो ये फर्क पड़ जाएगा। तो अब इसकी धार हमने बना ली, तो अब हमने क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा इसमें ऑयल में इसको ऐसे डीप कर लेना है, लगा लेना है, ठीक है, और ये ऐसे इसमें लगाया। अब यहाँ पर क्या करना है, आप चाहे तो एक मार्कर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमें पता है कि ये इसको कहां से इसमें लगाना है, बिल्कुल सामने। तो ये जो यहाँ पर आप बॉल देख रहे हैं ना, थोड़ा नीचे करो भाई, ये जो यहाँ पे बॉल है, ठीक है, तो यहाँ पर ये जो है ना, पिन को आपने बिल्कुल सीधा इस होल के बिल्कुल सामने कर देना है, ये अपने आप यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। देखिए आप निशान भी लगा सकते हैं। अब यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा मैं हीट करता हूँ इसको ऐसे, ठीक है, ये हमने यहाँ पर इसको हीट कर दिया, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर अंदर गई, और अब ये बड़ा ऐसा एक्सल लेके इसके ऊपर हीट करना है, ताकि यहाँ पर ये अंदर चली जाए। अब ये जो है ना, बिल्कुल आपने इसको बिल्कुल सीधी ही इसमें डालना है। कभी टेढ़ी मेढ़ी हो जाए ना, अगर दाएं बाएं पिन हो जाती है तो प्रॉब्लम हो जाएगी।
तो एक्यूरेट लाइन होने में काफी टाइम लग जाएगा, तो प्रॉब्लम होगी। ठीक है, तो अब इसके ऊपर हम हीट करेंगे ऐसे। ठीक है, तो यहां पर देखिए ये अब इसमें आसानी से इसमें डल गई। ठीक है, अब ये इसमें डल गई। अब यहां पर जो है क्या होगा, यहां पर हमने ये वाली इसमें जो किट डालनी है एरोमा की, यहां पर देखिए ये इसमें आप एरोमा लिखा हुआ देख सकते हैं, देखिए एरोमा। ठीक है, और ये जो इसमें बैरिंग है ये है एनआरबी का, देखिए ये एनआरबी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। ठीक है, देखिए एनआरबी एरोमा की असेंबली किट है। यहाँ पे 1 नंबर पिन पे आप देख सकते हैं, और इस साइड में ये एरोमा लिखा हुआ देख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर ये इसमें हमने इसको डालना है। अगर पिन यहाँ पर टेढ़ी मेढ़ी ठुक जाएगी ना, तो मैंने जैसे आपको बता दिया, तो यहाँ पर इसकी लाइन में जो है कुछ टाइम लग जाएगा, प्रॉब्लम रहेगी। ठीक है, तो अब यहाँ पर बिना चोट मारे इसकी लाइन को कैसे सेट करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पर जैसे कि ये हमारी सीधी है, तो इस साइड से हमारी जहां पर बाइक खुलती है, तो यहाँ पर इसको ऐसे करेंगे आप। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अरोमा इस साइड में आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर क्या करना है आपने, यहाँ पर देखिए जो हमने पिन इसमें ठोकी है ना, तो यहाँ पर ये बिल्कुल आप यहाँ पर इसकी साइडें देख सकते हैं, यहाँ पर आपको हल्का सा भी गैप देखने को नहीं मिलेगा। अगर इसमें पिन ये टेढ़ी होती है ना, तो यहाँ पर ये जो है ना इस साइड से थोड़ी ऊपर उठ जाती और इस साइड से नीचे। इस साइड में आपको काफी गैप दिखता और इस साइड में नहीं, या मान लो इस साइड में दिखता या फिर इस साइड में नहीं। ठीक है, ये फर्क पड़ जाता ऐसे, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इस साइड में ये गैप नहीं है और इस साइड में गैप है, ये पिन का टेढ़ा होने का हमें पता लग जाता है। तो इसको अगर थोड़ी बहुत हो जाती है ना, हम डाल के पहले ही यहाँ पर थोड़ा सा हीट कर लेते हैं। ठीक है, अब ये हमने इसमें ऐसे डाल दी। अब यहाँ पर देखिए कितनी ये फ्री है, क्योंकि यहाँ पर ये पहले ही सही होती है। बहुत सारे खराद वाले यहाँ पर इसको घिसा के ना तब डालते हैं, पिन अलग डालते हैं और ये जो रोड होती है ये अलग डालते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए हमने क्या करना है, यहाँ पर ये इसके ऊपर ऐसे रखना है। ठीक है, और आपके पास कोई स्केल होना चाहिए, तो थोड़ा इधर दिखाओ भाई। तो यहाँ पर इसको ना ऐसे एक बार हम सेट कर लेंगे। देखिए बहुत सारे खराद वाले यहाँ पर इसको ना थोड़ा, जैसे कि उनके पास स्पेशल टूल होते हैं या खराद करने के या फिर जैसे कि क्रैंक करने के, सबके पास अलग अलग होते हैं। तो हमने भाई जैसे काम सीखा है हमारे एरिया में करते हैं, तो हम उस काम को वैसे ही करेंगे। तो ये बिल्कुल यहाँ पर सीधी है। ठीक है, थोड़ा इधर से दिखाओ भाई, यहाँ पर देखिए बिल्कुल सीधी है। तो इसको मैं क्या करूंगा, अब इसको थोड़ा हटाता हूं और यहाँ पर ये हीट करता हूं। ठीक है, यहाँ पर इसको हम हीट करते हैं, चेक कर लेते हैं एक बार। ठीक है, तो अब यहाँ पर ये सेंटर में आ गई। थोड़ा बहुत इसको मैं ऐसे सेट कर लेता हूं। ठीक है, यहाँ पर ये सेट हो गई। तो इसको अब यहाँ पर ऐसे पलट के रख लेंगे। ठीक है, तो हमने पिन के ऊपर हीट करना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर ये रख लेता हूं। तो आपने इसके अंदर कितना गैप रखना है ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर अब हीट करते हुए जाना है, यहाँ पर आप चेक करते रहें। ठीक है, यहाँ पर कितना गैप हुआ है, तो यहाँ पर ये देखिए, अब यहाँ पर आप चेक कर लें। ठीक है, कितना है, तो यहाँ पर आप पहले ही चेक कर लेना। तो इसके अंदर आपने सेविंग ब्लेड के जितना इसमें गैप रखना है। तो मैं यहाँ पर ये गैप हल्का सा इसमें कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि कितना मैंने इसमें गैप रखना है। तो आप चेक कर लेना। ठीक है, तो यहाँ तकरीबन एक सेविंग के ब्लेड जितना इसमें गैप बन गया। ठीक है, हल्का सा माइनर सा ये इसमें प्ले रहेगी, आप चेक कर लेना। कोई भी करंट होगी इसमें प्ले होगी, खराद वाले जगह छोड़ देते हैं। ठीक है, लेकिन इसमें तकरीबन एक सेविंग के ब्लेड जितनी ही हम इसमें प्ले छोड़ते हैं। तो ये मैंने इसमें इतनी प्ले रख दी। अब यहाँ पर देखिए, ये मैं इसकी लाइन पहले ही सेट कर लेता हूं ताकि हमने इसमें कोई बाद में प्रॉब्लम ना हो। अब यहाँ पर देखिए कितना गैप इसमें है, तो यहाँ दिखाओ भाई। तो यहाँ देखो, अब इसमें ना नाम मात्र गैप है। यहाँ पर देखो, आपको दिख रहा है ना, क्योंकि मैंने इसको पहले ही सेट कर लिया था और यहाँ पर हिट करता हुआ गया। तो यहाँ पर देखिए पहले ही बार में ये बिल्कुल इसकी लाइन हमारी सेट हो गई। तो हमें 1 मिनट का भी समय नहीं लगेगा यहाँ पर जब इसकी हम लाइन करेंगे। तो हम इससे हमें ये पता लग जाता है। अगर मान लो यहाँ पर थोड़ी बहुत ये ऊपर नीचे पार्ट हो जाता है, तो आपने यहाँ पर हीट नहीं करना। तो आपने क्या करना है, आपने एक पत्ती लेनी है, ये एक पत्ती है। ठीक है, यहाँ पर रखेंगे। आपने एक बात का और विशेष ध्यान रखना है, जब आप हीट करें ना,
तो आपने इस वाले पार्ट पे हीट नहीं करना, खराद वाले इस साइड में करते हैं, देखिए गलत है। अब इससे क्या होगा, जो यहाँ पर ये होल होता है ना, अब यहाँ पर ये इधर उधर थोड़ा बहुत खिसकेगा, तो क्या होगा, होल के सामने से पिन में जो होल होता है ना, उसके सामने से थोड़ा बहुत दाएं बाएं हो जाता है, ये फर्क पड़ेगा। ठीक है, तो आपने इस पार्ट पर हीट नहीं करना, ये आप विशेष ध्यान रखें। अगर इधर से हीट करना है तो इधर कर लें, अगर इधर से करना है तो इस साइड से करें। तो सिर्फ आपने मैग्नेट साइड वाले ही पार्ट है इसका, इस पर ही हीट करना है। अब यहाँ पर ये रखेंगे और यहाँ पर हीट करेंगे। ठीक है, जितना आपको लगता है, अगर ज्यादा है तो थोड़ा दबा के हीट करें, अगर थोड़ी है तो थोड़ा हल्का ही हीट करें। तो इससे ये हम सेट कर लेते हैं। अब ये तो हमारी बिल्कुल ओके हो गई पहली बार में, तो हमने इसमें ज्यादा समय नहीं लगाया। तो मुझे बहुत सारे भाई भी बोल रहे थे कि आप जैसे कि स्टैंडर्ड नंबर डालते हैं तो एक नंबर में कितना फर्क रहेगा, तो भाई ज्यादा नहीं रखता, तो इतना ही फर्क है। तो अब यहाँ पर देखिए जो हमारे बैरिंग है, बैरिंग को हम इसमें डालते हैं। तो यहाँ पर ये है फैग कंपनी के बैरिंग में डालता हूं। तो यहाँ पर आप ये इसका नंबर देख सकते हैं 6304 देखिए, और यहाँ पर ये फैग लिखा हुआ। ठीक है, और इसको डालना कैसे है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और यहाँ पर क्या पॉइंट का विशेष ध्यान रखना है ये भी आपको बताऊंगा। तो ये हो गया, और दूसरा इसको भी मैं फाड़ लेता हूं, यहाँ पर ये फैग। ठीक है, अब यहाँ पर आप पहले इस साइड वाला डालें। ठीक है, तो इसको आप ऐसे डालेंगे, ये नंबर आपने ऊपर करना है, फैग हो, टाटा हो, एसकेएफ हो, एनबीसी हो, जो भी आप यूज करते हो। तो यहाँ पर ये हो गया। अब आपने एक ये ऐसा पाइप लेना है और यहाँ पर इसके ऊपर रख के हीट करना है। ठीक है, ये हो गया, और दूसरे वाले को भी ऐसे ही ये नंबर आपने ऊपर रखना है। जिन बाइक के बैरिंग बहुत टाइट जाते हैं तो यहाँ पर आप थोड़ा ऑयल लगा लें, तो इनके ज्यादा टाइट नहीं जाते। तो ऐसे बस ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए जो हमारी ये टाइमिंग करा रही है, अगर ये कर जाती है, इसके दांते घिस जाते हैं, तो आप इसमें नहीं डाल सकते हैं। 50-60 रुपए की आपको जो है ये मार्केट से नहीं मिल जाएगी। ठीक है, अब इसका टाइमिंग कैसे करना है, तो यहाँ पर देखिए जब हम इसके टाइमिंग को करते हैं ना, तो यहाँ पर ये जो इसका ना, जैसे कि ये दांता है यहाँ पे, ये इसके बिल्कुल सामने आना चाहिए। यहाँ पर ऐसे ये जो इसकी चाबी है इस कट के बीच में, और कुछ बाइक की यहाँ पर होती है टीवीएस वगैरह की, तो इनकी चाबी ये इसके दांते के सामने होती है। ठीक है, यहाँ पर इसको आप जरूर देखें। देखिए, तो हमने क्या करना है, इसको ऐसे ही पहले ही सेट कर लें। तो यहाँ पर ठीक है, ये यहाँ पर होगी, और यहाँ पर इसको हम हीट करेंगे। तो एक बार नीचे जाएगी ना, तो इसको जरूर चेक करें। तो यहाँ पर आप देख लें अपनी आंख के माध्यम से। ठीक है, तो यहाँ पर ये मैंने इसको सेट कर लिया, और अब इसको ऐसे करेंगे, हीट करेंगे, बस। ठीक है, ये हमारा तो ना काम हो गया। देखो, अब यहाँ पर आप तुरंत भी ऑयल डाल सकते हैं या बाद में भी। तो अभी तो इसमें मैंने ऑयल लगा दिया है, तो मैं इसमें ऑयल बाद में डालूंगा। तो अब हमारा जो है इतना काम ये हो गया है। ठीक है, हमारी लाइन करनी बाकी रह गई है इस क्रैंक की। तो जो मैंने आपको पॉइंट बता दिया, आप पहले इसको सेट कर लें। दाएं बाएं होता है, तो यहाँ पर मैंने इसको पहले सेट कर लिया। देखिए यहाँ पर ज्यादा देर का काम नहीं लगा, क्योंकि मैंने इसको ऐसे सेट किया ना, तो यहाँ पर तुरंत हो गई। तो इसमें 1 मिनट का भी समय नहीं लगता। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी लाइन हमने कैसे करनी है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे हमने इसकी लाइन करनी है। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक ऐसा ये कागज का टुकड़ा लेंगे गत्ते का, इसको ऐसे डाल देंगे ताकि ये क्रैंक इधर घूमे ना, ये राड इधर न आए। अब यहाँ पर देखिए, ये हमारे पास एक खांचा है, देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर ये, तो इसको हम ऐसे रखेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो अब यहाँ पर हमने इसको जो है कैसे सेट करना है ये मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने इसको ऐसे रख देना है। ठीक है, तो खराद हमारे पास नहीं है भाई, हमने ये यहाँ पर एक सांचा बनाया हुआ है। ठीक है, तो अब यहाँ पर इसको रखेंगे हम। तो अब देखिए यहाँ पर, जैसे मैंने आपको बता दिया था ना, इधर दो भाई, तो यहाँ पर देखिए ये क्रैंक आपको एक्यूरेट घूमती हुई दिखाई दे रही होगी। देखिए, अब देखो कितना हमें ये फायदा हो जाता है इस स्केल का। पहले ही हम इसमें इसकी लाइन सेट कर लेते हैं इसके द्वारा, और यहाँ पर हमें बाद में कोई हीट करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। देखिए, देखो भाई, ये आपको दिख रही है। तो मैं आपको इसके अंदर भी रख के दिखाऊंगा। ठीक है, मान जब इसको फिट करूंगा ना, और यहाँ पर जो क्रैंक होती है, क्रैंक फिट करके, और यहाँ पर जो बैलेंसर होता है उसको भी फिट करके दिखाऊंगा। ठीक है, ठीक है, यहाँ पर ये हमारे चैम्बर हैं।
तो चलो अब देखिए जो हमारा ये इसका डायल गेज है, इसको दोबारा भी मैं आपको चेक करा देता हूं। देखिए तो एक मिनट से पकड़ो भाई, यहां पकड़ो। तो यहां पर देखिए ये जो है सुई यहीं पर स्टेबल हो गई। देखिए थोड़ा ऊपर करो भाई ताकि अच्छे से दिख जाए। देखो ये यहीं पर ये स्टेबल हो गई और यहाँ पर ये हमने इसको लगाया हुआ है। देखिए और मैं क्रैंक घुमा रहा हूँ। देखिए तो ये होता है बिल्कुल एक्यूरेट इसकी लाइन। अब यहाँ पर दूसरा थोड़ा हमें ये प्रॉब्लम रहती है कि हमारे पास ये एक ही डायल गेज है, तो हमें क्या करना पड़ता है, इसको उठा के इस साइड में रखना पड़ता है। तो अब मैं आपको वो भी चेक कराऊंगा। देखिए यहाँ पर ये इस साइड में बिल्कुल ओके है। हमने सबसे ज्यादा जो है मैग्नेट साइड की ही लाइन ओके चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो इसका आर्मेचर सिस्टम होता है ना मैग्नेट, उसकी लाइन बिल्कुल एक्यूरेट रहे। अगर वहां पर जो है जो ये हमारा कॉइल से टकरा जाता है मैग्नेट, जो आर्मेचर कॉइल होती है, स्टार्टिंग कॉइल होती है, तो वहां पर रोज हीट होगी और ऐसे में स्टार्टिंग कॉइल हमारी खराब हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल सही है। ठीक है, देखो तो अब इसको मैं ऐसे पलटता हूँ, थोड़ा इसको पकड़ो भाई, सही पकड़ा है, थोड़ा हिलाना करो उसको ज्यादा। ठीक है, अब मैं ये चेक कर लेता हूँ आपको। तो यहाँ पर देखिए ये ना इस साइड की सुई आपको थोड़ी बहुत हिलती हुई दिखाई देगी, ये वाली हल्की फुल्की। अब यहाँ पर होता है क्या है, जैसे मैंने आपको बता दिया, यहाँ पर बैरिंग के माध्यम से तो सही है, लेकिन जैसे कि एक होकर होती है ना, अब यहाँ पर बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसको ना हीट करके छैनी के द्वारा इसको नट को जब खोलते हैं तो यहाँ पर थोड़ा बहुत इसमें लंगर हो जाता है। लेकिन यहाँ पर ये इस साइड तक जो है बिल्कुल एक्यूरेट है। और मैं जैसे कि इसको देख रहा हूं तो मेरी आंखें बिल्कुल इसको सही बता रही हैं। तो यहाँ पर आपको भी देखिए 19-20 यहाँ पर इसकी जो सुई है ये हुलती हुई दिखाई देगी। देखिए यहाँ पर देखो ये तकरीबन आधे पॉइंट का, जैसे कि थोड़ा सा पॉइंट है ना यहाँ पे, इससे आधा यहाँ पर इसका फर्क पड़ जाएगा। ये इतना नामात्र है। तो अब यहाँ पर देखिए ऐसे ही आपको करेंगे देखने में बिल्कुल सही एक घूमेगी। देखिए ये होता है बिल्कुल सही लाइन इसका। देखिए ठीक है, तो जैसे मैंने आपको बताया, तो यहाँ पर ये क्रैंक पहले रिपेयर हुई थी, तो यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा दूं, ये पंच हुआ था यहाँ पे, और अब हमने इसके अंदर अरोमा की किट डाली है, फैग के बैरिंग डाले हैं। मैं आपको दिखा दूं, अभी मैं यहीं पर बैठा हूं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये हमारी ये इसमें अरोमा की है, एक नंबर हमने इसमें असेंबली किट डाली है। ये हमारा सामान यही पड़ा है। ठीक है, और यहाँ पर मैं इसका ये इंजन कर रहा हूँ। तो चलो अब मैं इसके बाद आपको इसका ये पार्ट फिट करके ना आपको दिखाऊंगा। तो अंधेरा कुछ हो चुका है, तो इस तरीके से हम जो है अपनी क्रैंक को ये सही कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो गाइस अब देखिए जो मैंने ये क्रैंक थी ना, इसकी यहाँ पर फिटिंग कर दी है। और बहुत सारे भाई ये भी बोलते हैं कि जो पैकिंग होता है वो आप जेन्युइन बरत लो। भाई ये साइमन कंपनी का पैकिंग मैं यूज करता हूँ, आपको ये ऐसा ही देखने में लगेगा कि लोकल है। ये साइमन का है, देखो यहाँ पे साइमन, ये साइमन की गैस किट होती है, और ये पैकिंग अलग मिल जाती है। देखो 39 रुपीज इसका जो है MRP है, ये हम चैम्बर के अलग से मंगवाते हैं। ठीक है, तो चलो अब मैं इसकी फिटिंग करता हूँ। और जो मैंने आपको बताया था ना कि इसमें हम बैलेंसर डाल के आपको चेक कराएंगे, तो आप यहाँ भी देख सकते हैं ये बिल्कुल सीधी घूम रही है। तो चलो मैं इसको फिट कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो गाइस अब यहाँ पर देखिए मैंने इसके इंजन की इतनी फिटिंग कर ली है, और अभी मैंने क्लच वगैरह की यहाँ पर फिटिंग नहीं की। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए तो उज्जैन घुमाओ इसको, देखो तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये आपको बिल्कुल सीधा घूमता हुआ दिखाई दे रहा होगा, जो इसका बैलेंसर होता है। देखिए मैं आपको थोड़ा और नजदीक से दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर थोड़ा आपका डाउट दूर कर दूं, जैसे कि एक ब्लेड है, और यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल आपको यहाँ पर, चलो घुमाओ भाई, देखो इसके कितनी नजदीक से है। देखो ये फर्क है। ठीक है ना। तो अभी मैंने इसका देखिए यहाँ पर जो ये नट है ना, ये भी नहीं लगाया, देखो बैलेंसर का। ठीक है, और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, देखो थोड़ा तेजी से घुमाते हुए, देखो ये बिल्कुल सीधी घूम रही है। देखो तो ये क्रैंक की हमने बिल्कुल एक्यूरेट जो है इसकी लाइन कर दी है। तो इस प्रकार से दोस्तों हम जो है इस क्रैंक को इस प्रकार से रिपेयर करते हैं अपने आप, और यहाँ पर इसकी ये एक्यूरेट लाइन कर देते हैं। तो अभी हमारा सामान यही रखा है, देखिए। ठीक है, तो अभी जो है टाइम यहाँ पर तकरीबन 7:30 बज चुके हैं। सो फाइनली गाइज मैंने आपको इस बाइक की क्रैंक को अपने आप रिपेयर करके दिखाया था, और मैंने बोला था कि आपको इसके बाद में साउंड भी सुनाऊंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बाइक हमारी वही है जिसका हमने इंजन किया है HR02Y6744। देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर मैंने बाइक को स्टार्ट किया हुआ है, कार्बोरेटर फिल्टर वगैरह इसके साफ किए हुए हैं। यहाँ पर आप इसकी लाइन देख सकते हैं, देखिए, और यहाँ पर बिल्कुल एक्यूरेट इसकी लाइन है। मैंने उस तरफ से भी आपको दिखाया था और इस तरफ से भी।
तो अभी देखिए मैं बाइक के यहाँ पर बिल्कुल स्टार्टर के साइड में बैठा हुआ हूँ और यहाँ पर मेरे पास कोई एक्सटर्नल माइक नहीं है, जैसे यहाँ पर ये लगेगा कि बाइक की आवाज़ काफ़ी कम आ रही है। तो यहाँ पर जो है जो मोबाइल का अपना माइक है, मैं उससे ही आपको इसकी रिकॉर्डिंग सुना रहा हूँ। तो देखिए कितनी जबरदस्त इसकी साउंड बनी है। इसका स्टार्ट होगा अभी हमें पता नहीं लग रहा। तो अभी जो है कुछ सन की आवाज़ आती है ना, जो मैग्नेट ये आवाज़ करता है, जब इसके ऊपर ये कवर लग जाएगा ना तो इसकी ये भी आवाज़ बंद हो जाएगी। तो देखिए बिल्कुल ये, तो अभी थोड़ी मैंने जो है इसके आरपीएम कुछ बढ़ाए हुए हैं, देखिए। तो मैं इसको थोड़ा कम कर देता हूँ, देखिए। तो अब देखो कितने इसके आरपीएम कम हो गए। तो इस तरीके से हम इसकी क्रैंक को रिपेयर करते हैं और बिल्कुल जबरदस्त इसकी साउंड बनती है। मैं इसकी थोड़ी सी आपको एक बार एक्सीलेटर देके दिखाता हूँ, देखिए देखिए बिल्कुल क्या भी जबरदस्त इसकी साउंड बनी है, बिल्कुल साए साए की इससे आवाज़ आ रही है जैसे कि हमारी ये बाइक आती है। तो इनकी ये ऐसी साउंड बनती है, तो बड़ी ही जबरदस्त साउंड बनी है। तो मैंने इसका फुल इंजन जो है ये रिबिल्ट किया है। तो इस तरीके से दोस्तों हम इसकी ये क्रैंक को रिपेयर करते हैं और फुल इंजन को भी मैंने आपको जो इसमें दिखाया है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।